नमस्ते दोस्तों, मैं राजकुमार यादव यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको अस्थमा, दमा, टीबी के बारे में कुछ प्राणायाम, मुद्राएं एवं आसन बता रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, हम लोग कुछ मुद्राएं हैं उनको करेंगे। सूर्य मुद्रा, रिंग फिंगर से आप लोग फोल्ड कर लो, ऐसे रिंग फिंगर को फोल्ड करके दबा लो ऐसे, और अंगूठा उसके ऊपर, तीनों उंगलियां सीधी रहेंगी। ये हमारी सूर्य मुद्रा है। सूर्य मुद्रा कोल्ड, कफ, अस्थमा, दमा, टीबी के लिए। यहाँ इस मुद्रा में आप लोग 5 मिनट के लिए बैठिए, आपको अस्थमा के लिए काफ़ी आराम मिलेगा। दूसरी मुद्रा हमारी है शिवलिंग मुद्रा। दोनों हाथों को ऐसे क्रॉस करते हुए ऐसे ऊपर हाथ कर लेंगे, शिवलिंग मुद्रा। लेफ्ट वाला अंगूठा ऊपर होना चाहिए आपका, ऐसे उठा हुआ। तो इस मुद्रा में आप लोग 5 मिनट के लिए बैठेंगे, शिवलिंग मुद्रा। यस। नेक्स्ट टाइम हम लोग अब प्राणायाम करेंगे। पहला प्राणायाम है हमारा अनुलोम विलोम, नाड़ी शोधन प्राणायाम। राइट वाले नाक को बंद करके लेफ्ट वाले नाक से अंदर भरेंगे सांस को, राइट से बाहर कर देंगे, अब राइट से अंदर करेंगे, लेफ्ट से बाहर, लेफ्ट से अंदर खींचेंगे, राइट से बाहर। ये हमारी अनुलोम विलोम नाड़ी शोधन प्राणायाम, ये प्राणायाम हो गया। नेक्स्ट टाइम हम लोग आसन के ऊपर आते हैं। सबसे पहले हमारा आसन है, पेट के ऊपर लेट जाएंगे हम लोग। हम सबसे पहले कर रहे हैं भुजंग आसन, कोबरा पोज में। अपर बैक लिफ्ट करेंगे, सांस अंदर भर के, थोड़ी देर सांस को रोक के रखेंगे अंदर, डाउन। जब तक ऊपर रहें सांस को रोक के रखेंगे। सेकंड टाइम, नीचे आते समय सांस को छोड़ देंगे। नेक्स्ट टाइम चेंज करेंगे हम आसन को, पीछे हाथ लॉक कर लेंगे, सर्पासन। अपर बैक लिफ्ट करेंगे, लोअर बैक नीचे ड्रॉप करके रखेंगे, सांस भर के उठें। नीचे आ जाएंगे सांस छोड़ते हुए। सेकंड टाइम, फिर नीचे आ जाएंगे सांस छोड़ते हुए। अगला आसन दोस्तों धनुरासन है हमारा। एंकल होल्ड कर लेंगे, टखने पकड़ लेंगे, उठे सांस भर के, जाओ नीचे आ जाएंगे। दूसरी बार फिर सांस भर के उठेंगे, जाओ नीचे आ जाओ। नेक्स्ट टाइम है हमारा, हम लोग भुजंग आसन से ऊपर आ जाएंगे, सांस भरते हुए। यस। कैट पोज में, कैट पोज से वज्रासन में आ जाएंगे। अब वज्रासन से हम लोग यहाँ चेंज करेंगे आसन को, ओष्टासन। अपनी घुटना के ऊपर खड़े हो जाएंगे, दोनों हाथों से पीछे एड़ियों को लॉक करेंगे, लेफ्ट वाले हाथ से लेफ्ट, राइट वाले हाथ से राइट। पीछे गर्दन गिरा देंगे, पेट को, कमर को आगे तान के रखेंगे। कुछ सेकंड यहाँ होल्ड करेंगे आसन को। सांस रोक के रख सकते हो आप लोग, सांस ले भी सकते हो अंदर बाहर। उष्टासन था हमारे। नेक्स्ट टाइम पैर सीधे कर लेंगे, अर्ध मस्तिंद्रिय आसन। एक पैर अंदर मोड़ लो राइट वाले को, लेफ्ट वाले को क्रॉस करके ऐसे रखो, लेफ्ट वाला हाथ पीछे, राइट से लॉक करो लेफ्ट वाली एंकल को, पीछे घूम के देखते रहोगे। सेकंड होल्ड रखो, फिर पैर को चेंज कर लेंगे दोनों पैरों से, पीछे देखेंगे घूम कर। ये था हमारा अर्ध मस्तिंद्रिय आसन। अगला आसन है हमारा दोस्तों, पीठ के ऊपर लेट जाएंगे। यस। अब दोनों पैर अंदर मोड़ के पवन मुक्तासन करेंगे। दोनों घुटनाओं को दबाव हम लोग चेस्ट के ऊपर लेके आएंगे, हाइट का दबाव पेट के ऊपर रहेगा। अब अपनी नाक उठाओगे यहाँ पे, अपने घुटनाओं से नाक थोड़ी नाक के रखें आप। सांस को रोक सकते हो या अंदर बाहर भी कर सकते हो आप लोग, सीधा कर देंगे। सेकंड टाइम फिर करेंगे पवन मुक्तासन को। बस रिलैक्स दोस्तों, बैठ जाएंगे। ये थे हमारे अस्थमा के लिए आसन, दमा के लिए।
तो प्लीज़ दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ में बेल आइकन को भी दबाएं आप लोग, ताकि हम लोग कोई वीडियो अपलोड करें तो आप तक मैसेज पहुंच सके।